तो भाई कल मेरी जरूरत पड़ेगी, यानी कि चंदा की। ठीक है, मैं भीज को बारिश में, तुमने कहीं न पूछी कि चंदा तेरे बुखार हुई है, ठीक है कैसे? तड़के खुलवा दूंगा थारे बर्तन ने, घबराओ मत तुम। मैं यहाँ सोए उठे पड़े हूँ, 2 सुई लगवाया है मैं जाए के डॉक्टर का, मेरे तन भी फायदा नहीं हुई है। तड़के भी तो मनाओगे, मैं थारी बाट दिखवाऊंगा था चंदा की। मैं लोचो रहूंगा तारे मारूं ते, हमें बढ़ाऊंगा मैं यहाँ, तारे खुलवाऊंगा मैं बरत है। मुंह देख के ही तो खोलोगे बरत है? चंदा हूँ मैं, चंदा। तड़के मेरी बूझ रहेगी, ओ नू देखेंगे चतन पैतन नू। अरे लिख दो ना चंदा, चंदा ना लिख दे एक दिन भी। तुमने बूझी चंदा को, या खाने पीने को बूझो तुम चंदा पे। हैप्पी करवा चौथ है पर चंदा क्यों देते, जो बात है।